हेलो फ्रेंड्स, आपके सामने मैं पार्ट 2 ले आया। आप देखो और फॉलो करो मेरे को। हमने आयरन की मदद से इनको रीसोल्डिंग करके अच्छे से साफ़ कर लेना है। साफ़ करने के बाद हमें वायर से सोल्डिंग करना है। मैं वीडियो ज़्यादा लंबी नहीं बनाना चाहता, इसलिए जितना जल्दी से जल्दी बता सकूं उतनी जल्दी बनाने की कोशिश की है इसमें मैंने। आपको अगर वीडियो अच्छी लगी तो कमेंट लाइक करना। वीडियो के बारे में बताना। मैंने दूसरी तार को भी सोल्डरिंग कर दिया। अच्छे से सोल्डरिंग कर देता हूँ। अब हम डाटा केबल जो बना रहे हैं इसके ऊपर से कवर अच्छे से लगाएंगे, जिसे मैंने खोल के रखा था।